मेरे पैगंबर कह दीजिए अपनी बीवियों को, कह दीजिए अपनी बेटियों को, कह दीजिए अहले ईमान की माओं बहनों बेटियों को, जब घर से बाहर निकला करें तो अपने चेहरे चादरों से ढांप लिया करें, अपने चेहरे चादरों से छुपा लिया करें। इनका बेपर्दा होना, बेपर्दा होकर घरों से निकलना फर्श पर तेरे उमर को बर्दाश्त नहीं है तो अर्श पर तेरे अल्लाह को भी बर्दाश्त नहीं।